ओके, तो चलिए देख लेते हैं एक बार लास्ट क्लास में हमने क्या किया था, उसके बाद आज के टॉपिक की तरफ हम बढ़ेंगे। ठीक है शाइना, हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था बेटा? हमने लास्ट क्लास में एक एक्टिविटी पढ़ी थी जिससे हमें पता चलता है कि मैटर के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस। ओके, मैटर के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस नहीं, सिर्फ यही नहीं कि स्पेस है, पर्टिकुलरली हमारा ये तो हमें एक तरह से बोनस पता लग गया था, एज अ बोनस पता लग गया था। हमारा जो एम था, हम टॉपिक पढ़ रहे थे टॉपिक 1.1 फिजिकल नेचर ऑफ मैटर। ठीक है, फिजिकल नेचर ऑफ मैटर यानी मैटर का फिजिकल नेचर कैसा होता है, उसमें हम 2 पॉइंट पढ़ने वाले थे। ठीक है, जो हमने पहले ही पढ़ लिया था कि मैटर इज मेड अप ऑफ पार्टिकल्स, है ना। ठीक है, तो जो एक्टिविटी हमने की थी उससे ये पता लगा कि मैटर पार्टिकल से मिलकर के बना होता है कि नहीं शाइना? ओके, और रणबीर एंड मनमैक, आपने तो बेटा पहले ही वीडियो देख लिया था कि नहीं? I mean कि आज देख लिया होगा, क्लास तो मिस कर दी थी, लेकिन वीडियो से कुछ समझ में आया रणबीर? ओके चलिए ठीक है, और हमें नेक्स्ट आज जो पॉइंट पढ़ना है वो मैटर के फिजिकल नेचर के बारे में ही है, कि हम देखेंगे जो मैटर के पार्टिकल्स है कितने छोटे होते हैं। गॉट इट और नॉट? ओके चलिए, एक बार रणबीर और मनमहक, जो आपको अगर ये टॉपिक जो पढ़ा था और जो आपने वीडियो से देख लिया था, समझ लिया था, अगर वो समझ में आ गया तो एक बार प्लीज मुझे बता दीजिए कि हमने इस क्लास में क्या किया था लास्ट क्लास में। ठीक है, जब हमने फिजिकल नेचर ऑफ मैटर पढ़ा था उस टॉपिक के अंदर हमने क्या पढ़ा था। ठीक है, और जैसे कि शाइना ने बताया हमने एक एक्टिविटी की थी, तो कौन सी की थी और उससे हमें क्या पता लगा। चलिए रणबीर समराइज कीजिए फटाफट। ओके हाँ जी, मन में एक बेटा थोड़ा सा तेज बोलने की जरूरत है आपको बेटा, थोड़ा सा डिवाइस के पास आ जाइए, माइक्रोफोन के पास। लेट हर स्पीक। मन में क्या बोल रही है बेटा? शाइना, चेंज हो जाता है, जैसे कि पहले आयरन होता है, आयरन पर अगर हम रस्ट लग जाता है ना, ऐसा ही पढ़ा था। ओके गुड गुड, रियली गुड। तो हमने लास्ट टाइम, हाँ जी बेटा रणबीर कुछ बोलना चाह रहे हैं बेटा? हाँ जी, ओके गुड गुड, रियली गुड। चल ओके, उसके बाद हमने 1.1 स्टार्ट की थी। ओके गुड, चलिए ओके तो अभी हम 1.1 के बारे में भी एक बार डिस्कशन कर लें, लेकिन एक छोटा सा डिस्कशन हम कर लेते हैं। एक सेकंड रुकिएगा बेटा। हमारे पास पहले वाली स्लाइड्स हैं, एक बार उनके बारे में देख लेते हैं। वो स्लाइड्स आई थिंक हमारी कहीं, आई थिंक वो स्लाइड्स डिलीट हो चुकी हैं जो कल हमने यूज की थी, लेकिन आप लोगों को मैंने भेज दी थी। वो स्लाइड्स भेजी थी कि नहीं शाइना? लास्ट टू लास्ट क्लास वाले की नहीं भेजी थी। चलिए कोई बात नहीं है, मैं एक बार ना देख लेता हूँ, इमेजेस मुझे मिल जाएंगी, थोड़ा सा बियर कर लीजिए बेटा इसे। ठीक है, डाउनलोड्स में कल डेट थी आपकी 10 ना? ओके, तो हम देख लेते हैं कि हमने क्या किया था कल। तो रैशनल नंबर्स की आ गई। ओके, आई थिंक मैं भेज नहीं पाया हूँगा। ओके, तो चलिए कोई बात नहीं, हम दोबारा देख लेंगे उसको।
Yes, sir. ओके, तो एक बार, एक मिनट बस। ओके चलिए, तो हमने लास्ट टाइम क्या देखा था, वो स्लाइड तो हमारे पास है नहीं और मैं इतना टाइम नहीं है कि दोबारा बनाऊंगा, तो मैं आपको वैसे ही ओरली एक्सप्लेन कर देता हूँ सब कुछ। रणबीर एंड शाइना एंड मन महक, आई थिंक इट्स ओके विथ यू। आपने वीडियो तो देख ही लिया था, लास्ट टाइम की स्लाइड्स आपको कुछ तो याद होंगी बेटा, है कि नहीं? ओके तो लास्ट टाइम जैसे बहुत अच्छा सा बता दिया है मन महक ने कि लास्ट टाइम हमने क्या किया था। लास्ट टाइम हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज के बीच में डिफरेंस देखा था। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज के बीच में क्या डिफरेंस होता है? फिजिकल प्रॉपर्टीज ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं किसी सब्सटेंस की जिन्हें हमें सब्सटेंस की आइडेंटिटी बदले बगैर हम उसे नोटिस कर सकते हैं, यानी कि सब्सटेंस की पहचान, सब्सटेंस वही रहेगा, सब्सटेंस में कोई चेंज नहीं आएगा उन प्रॉपर्टीज को देखने के लिए। जैसे कि हमें किसी चीज का आयरन का मेल्टिंग पॉइंट देखना है, ठीक है, तो आयरन का मेल्टिंग पॉइंट देखने के लिए उसे मेल्ट करवा देंगे। हालांकि आयरन मेल्ट होने के बाद सॉलिड से लिक्विड स्टेट में चला जाएगा, लेकिन आयरन आयरन ही रहेगा। रहेगा कि नहीं रणबीर? ओके तो आयरन आयरन ही रहेगा, तो आयरन में कोई चेंज नहीं आया। तो ये जो मेल्टिंग पॉइंट नोटिस करना है हमें, तो उसके लिए आयरन को बदलना नहीं पड़ेगा। आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। और ऐसे ही अगर हार्डनेस चेक करनी हो किसी सब्सटेंस की, तो उसके लिए बदलने की जरूरत नहीं है। मान लो एल्यूमिनियम की, स्टील की अगर हार्डनेस आपको चेक करनी हो कि कितना हार्ड है वो, तो ऐसा नहीं कि आपको कोई चेंज करना पड़ेगा, उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान जो स्टील की है वो चेंज करनी पड़ेगी। गॉट इट और नॉट? तो वो प्रॉपर्टीज जिन्हें ऑब्जर्व करने के लिए या मेजर करने के लिए आपको सब्सटेंस की आइडेंटिटी चेंज करने की जरूरत नहीं है, नहीं पड़ेगी। ओके तो अब केमिकल प्रॉपर्टीज को देख लेते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज कौन सी होती है? केमिकल प्रॉपर्टीज वो होती हैं जिन्हें आपको ऑब्जर्व करने के लिए सब्सटेंस की आइडेंटिटी को चेंज करना पड़ेगा। आ रही है बात समझ में? ओके फॉर एग्जांपल हमने जब देखा था लास्ट टाइम कि आयरन तवा को हम गीला छोड़ दें या ह्यूमिड एटमॉस्फेयर में छोड़ दें, या आयरन रोड को भी ह्यूमिड एटमॉस्फेयर में छोड़ दें, तो हम क्या देखते हैं? हम ये देखते हैं कि उस पर रस्ट फॉर्म हो जाता है कि नहीं? आयरन रोड के सरफेस पे या तवा के सरफेस पे हो जाता है ना? अब ये जो आयरन रोड के सरफेस पे जो पहले आयरन था, आयरन रोड या तवा के सरफेस पे पहले सिर्फ आयरन था, अब हमें क्या मिल गया है? रस्ट मिल गया है ना? मन महक एंड रणबीर, इज दैट ओके? रस्ट मिल गया है ना, तो कोई नई चीज फॉर्म हो गई है ना। मतलब अब जो तवा और रोड के सरफेस पे पहले जो आयरन था वो आयरन नहीं रहा, अब वो बदल करके रस्ट बन गया। गॉट इट और नॉट? ओके तो ऐसा कोई चेंज होता है तो उसे हम केमिकल चेंज बोलते हैं। जिसमें ऐसा कोई चेंज जिसमें कोई नया सब्सटेंस मिल जाए तो वो होता है केमिकल चेंज। तो ये तो ठीक केमिकल चेंज की बात। अब केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है? गॉट इट और नॉट? ओके ओके ऑक्सीजन का नाम आपने सुना होगा, ऑब्वियसली आप 9th में आ गए हैं तो ऑक्सीजन का नाम तो सुना ही होगा। और वैसे भी आजकल इस पेंडेमिक पीरियड में ऑक्सीजन की बहुत ज्यादा बात हो रही है। तो ये रस्ट फॉर्म कैसे होता है एक बार वो देख लेते हैं। रस्ट फॉर्म कैसे होता है? जो आयरन एयर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है उसके साथ रिएक्ट कर उसके साथ रिएक्ट, मतलब रिएक्शन का मतलब मैं आपको अभी बताता हूँ रिएक्ट करने का मतलब क्या होता है, ठीक है? जो वो केमिकल चेंज होता है ना, केमिकल चेंज होना, ठीक है? केमिकल चेंज मतलब नए सब्सटेंस का बनना, वही होता है आपका रिएक्ट करना, है ना? देखो जो मैं जब ये बोल रहा हूं कि आयरन एयर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उसके साथ रिएक्ट होकर के रस्ट बना लेता है। क्या बना लेता है? रस्ट बना लेता है। आई होप सबको ये बात समझ में आ रही होगी, ठीक है? तो मैंने आप लोगों को क्या बोला है? मैंने बोला है कि आयरन रिएक्ट करता है। मैंने रिएक्ट करने को प्लस के साइन से दिखाया है। आयरन रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ और ये बना लेता है, बनाने के लिए मैंने एरो का यूज किया है, बना लेता है रस्ट। रस्ट का कुछ और साइंटिफिक नेम होता है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन ऑर्डिनरी लैंग्वेज में हम, ठीक है, इसे रस्ट ही बोलते हैं। गॉट इट और नॉट?
ठीक है, तो यहाँ रिएक्ट करने का मतलब देखो नया सब्सटेंस बना है ना, बना है कि नहीं नया सब्सटेंस? तो रिएक्ट करने का मतलब ये केमिकल चेंज, नया सब्सटेंस बनना ही है। कि आयरन रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ रस्ट बनाने के लिए, कि आयरन और ऑक्सीजन आपस में मिलकर, ठीक है, कुछ नया सब्सटेंस बना रहे हैं। ये बात किस किस को समझ में आई? ओके, आ गई ना? तो अब देखिए, हमें ये पता लगाने के लिए कि आयरन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, मतलब उसके साथ मिलकर के कोई नया सब्सटेंस बनाता है, तो हमें नया सब्सटेंस ये पता लगाने के लिए नया सब्सटेंस बनाना पड़ेगा कि नहीं? जब तक नया सब्सटेंस बनेगा नहीं तो हमें कैसे पता लगेगा कि नया सब्सटेंस, आयरन और ऑक्सीजन नया सब्सटेंस बनाते हैं कि नहीं? आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो ये आयरन की प्रॉपर्टी है कि वो ऑक्सीजन के साथ मिल करके नया सब्सटेंस बनाता है। देखिए, ये आयरन की एक प्रॉपर्टी है कि वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर के नया सब्सटेंस बनाता है। गॉट इट और नॉट? समझ में आ रही है रणबीर ये बात? रणबीर, मन में आ रही है बेटा ये बात समझ में आपको? ठीक है, अब ये आयरन की बेटा केमिकल प्रॉपर्टी हो जाएगी। केमिकल प्रॉपर्टी क्यों हो जाएगी? क्योंकि इस प्रॉपर्टी को जानने के लिए कि वेदर आयरन एंड ऑक्सीजन, आयरन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के नया सब्सटेंस बनाता है कि नहीं, हमें एक्चुअली नया सब्सटेंस बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी। गॉट इट और नॉट? तभी तो जान पाएंगे कि आयरन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के नया सब्सटेंस बनाता है कि नहीं। रणबीर, ये बात समझ में आ रही है? मन में है कि ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को बेटा? ओके, तो जब नया सब्सटेंस बन गया, आ रही है बात समझ में? नया सब्सटेंस बन गया तो सब्सटेंस की आइडेंटिटी चेंज होगी। अब आयरन और ऑक्सीजन नहीं रहे, कोई नया ही सब्सटेंस बन गए, वो बन गए रस्ट। आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ रही होगी, है ना? तो ये वाली जो प्रॉपर्टी है आयरन की, कि आयरन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के कोई नया सब्सटेंस बनाता है, ये हमें इस प्रॉपर्टी को ऑब्जर्व करने के लिए, ओके, इस प्रॉपर्टी को देखने के लिए हमें एक्चुअली नया सब्सटेंस बनाना पड़ेगा कि नहीं? तो ऐसी जो प्रॉपर्टीज होती हैं जिन्हें ऑब्जर्व करने के लिए हमें नया सब्सटेंस, मैटर की आइडेंटिटी चेंज करनी पड़ती है। आ रही है बात समझ में? सब्सटेंस की आइडेंटिटी चेंज करनी पड़ती है, पहचान चेंज करनी पड़ती है। ऐसी जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है? केमिकल प्रॉपर्टी। ऐसी एक केमिकल प्रॉपर्टी आयरन की है कि वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर के नया सब्सटेंस बनाता है, रस्ट बनाता है। गॉट इट और नॉट? और आयरन की इस प्रॉपर्टी को देखने के लिए कि वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर के रस्ट बनाता है, एक्चुअली हमें नया सब्सटेंस रस्ट बनाना ही पड़ेगा, तभी हम आयरन की इस प्रॉपर्टी को देख पाएंगे। रणबीर, कौन सी प्रॉपर्टी को बेटा? नहीं, वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीजन के साथ मिल करके रस्ट बनाता है। इस प्रॉपर्टी को देखने के लिए एक्चुअली हमें नया सब्सटेंस बनाना पड़ेगा, रस्ट बनाना पड़ेगा कि नहीं रणबीर? तो ये जो प्रॉपर्टी है आयरन की कि वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर के रस्ट बनाता है, ये देखने के लिए हमें सब्सटेंस की आइडेंटिटी चेंज करनी पड़ेगी, कि आयरन की पहचान बदलनी पड़ेगी। अब आयरन नहीं रहेगा, अब वो रस्ट बन जाएगा। ये बात किस किस को समझ में आई? ठीक है, तो ऐसी जो प्रॉपर्टीज होती हैं किसी सब्सटेंस की, जिन्हें ऑब्जर्व करने के लिए हमें उनकी आइडेंटिटी चेंज करनी पड़ती है, जैसे उनकी यानी कि उनकी पहचान चेंज करनी पड़ती है, वो उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। आई बात समझ में कि नहीं? ओके, जैसे कि यहाँ ये वाली प्रॉपर्टी जो आयरन की है कि आयरन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के रस्ट बनाता है, ये देखने के लिए हमें आयरन की पहचान बदलनी पड़ी, आयरन से हमें रस्ट बनाना पड़ा। आई होप सबको ये बात समझ में आ गई होगी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बढ़ते हैं आगे, क्या किया था हमने उसकी तरफ। और शाइना बेटा, ये अच्छा सा रिवीजन हो जाएगा एक बार, कि मैं एक मतलब उन लोगों को भी मुझे पता लग जाएगा कि वीडियो से समझ में कुछ आया है कि नहीं, और आपका भी रिवीजन हो जाएगा कि अगर एक बार वो समझा दें कि आगे हमने क्या पढ़ा था। ठीक है, तो ये था केमिकल प्रॉपर्टीज और फिजिकल प्रॉपर्टीज के बीच में डिफरेंस। और हमने ये भी देखा था कि हम इस चैप्टर में मैटर का क्लासिफिकेशन उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे पढ़ेंगे। गॉट इट रणबीर, कैन यू हियर मी? ओके, और
नेक्स्ट चैप्टर में हम मैटर का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे। आई बात सबको समझ में? ओके चलिए अब देखिए, क्योंकि हमें इस चैप्टर में मैटर का क्लासिफिकेशन उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे पढ़ना है, तो पहले हम मैटर की फिजिकल प्रॉपर्टी देख लेते हैं, उसका फिजिकल नेचर देख लेते हैं। गॉट इट? और इसी से हमने कल शुरुआत की थी, हमने पहली प्रॉपर्टी देख ली थी, फिजिकल प्रॉपर्टी देख ली थी मैटर की, ठीक है, कि उसका फिजिकल नेचर कैसा है। उसके अंदर हमने पहला टॉपिक देख लिया था कि मैटर बना होता है पार्टिकल से। तो इस टॉपिक के अंदर मन में हमने क्या किया था बेटा, बता सकते हैं? मन में फास्ट हमें नया टॉपिक भी कवर करना है। मैं सोच रहा था कि 2-3 टॉपिक आज की क्लास में कवर हो जाए। हाँ जी बेटा बताइए। हाँ जी, लेकिन हमने इस पैराग्राफ में क्या पढ़ा था वो बताइए ना मुझे। इस पैराग्राफ में या फिर जो इसके लिए एक्टिविटी की थी वो बताइए। सिर्फ वीडियो देखना आप लोगों के लिए कंपलसरी नहीं था, वीडियो देखना इनफ नहीं था, वो इक्विवेलेंट था क्लास अटेंड करने के, ठीक है। उसके बाद आपको बुक से रिवाइज भी पढ़ना भी था, ये चेक करना था, खुद को समझाना था कि एक्चुअली कितना आप लोगों को समझ में आया, ये चेक करना था, और वो इक्विवेलेंट होता रिवीजन के। तो आई थिंक आपने सिर्फ वीडियो देखा, रिवीजन नहीं किया। क्या रणबीर रिवीजन किया है? मन महक किया है? मन महक की बात कर रहा हूं मैं, मन महक किया है? मन महक आंसर दो बेटा। मन महक, दिस इज एन इंसल्ट टू अ टीचर। आप जब चुप रहते हो, पिछले में किया है कि नहीं ये बताइए। हाँ तो बेटा सिर्फ इतना सा बता दो ना, अगर गलती हुई है, अगर नहीं कर पाए तो एक्सेप्ट करो बेटा। हाँ जी क्या कह रहे हैं बेटा मन महक? मन महक बेटा, अच्छा अगर ऐसा है तो आई एम रियली सॉरी, मैंने आप को आपकी गलती के बिना डांट लगाई। अगर ऐसा है तो नहीं आ रही थी, लेकिन ये प्लीज आगे से मत कीजिएगा कि मैं जब भी आपसे कुछ पूछता हूँ आप लोगों को अगर आंसर नहीं देना होता है या ऐसा होता है कि आपने कुछ किया नहीं है तो आप चुप हो जाते हैं, आंसर ही नहीं देते हैं उसका। मैंने हर मतलब हो सकता है इस बार आपकी आवाज नहीं आई हो, लेकिन हर बार ये ऐसा तो हो नहीं सकता ना, ये कोइंसिडेंस नहीं हो सकता कि हर बार आपकी आवाज ना आए जब मैं आपसे पूछूं कि आपने ऐसा किया है कि नहीं। तो रणवीर अगर आपने पढ़ लिया और मन में कोई बात नहीं, आज के लिए ऐसा नहीं किया तो, लेकिन अगली बार प्लीज करना। और शाइना आप भी क्या कर रहे हैं, टेक्स्ट को पढ़ रहे हैं, टेक्स्ट बुक को? नहीं पढ़ा है शाइना? नहीं तो हर एक सेंटेंस आप बता पाते, हर एक बात आपको याद होती, और ये पढ़ना बहुत जरूरी है। पढ़ा है कि नहीं शाइना? नहीं पढ़ा ना, सिर्फ ऊपर से देख लिया, शायद स्लाइड्स देख ली होंगी। स्लाइड्स तो मैंने सेंड ही नहीं की। नहीं पढ़ा ना शाइना? हाँ तो ये करना है बेटा, इतनी मेहनत मेरी बेकार जाएगी, इस मेहनत का मतलब क्या हुआ फिर, है ना? समझ में आ रही है शाइना मेरी बात? वो जो आपको समझाया है क्लास में समझ में आया है, वो आप मेरी उसे तो मेरे हार्डवर्क की तरह काउंट कीजिए, क्योंकि मैं उसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आपका हार्डवर्क तब काउंट होगा जब आप इसे घर जाकर के रिवाइज करते हैं। और देखिए मैंने सिर्फ छोटा सा 4 पैराग्राफ्स तो पढ़ाए थे आपको, 4 या 5, और वो भी देखा बड़ा बड़ा टेक्स्ट लिखा हुआ है 9th क्लास के हिसाब से, तो उसमें कोई ज्यादा लाइंस होंगी नहीं, क्योंकि पहले ही आपको हर लाइन का मतलब समझ में आ गया, तो वो रिवाइज करना हार्डली 5 मिनट्स लेता। तो आप लोगों के पास 5 मिनट्स तो होने चाहिए। आगे बढ़े तो रणबीर बेटा आपने किया तो वेरी गुड, और मुझे प्लीज बता दीजिए कि क्या किया था हमने, ठीक है, क्या पढ़ा था इस टॉपिक के अंदर कि मैटर इज मेड अप ऑफ पार्टिकल्स। इसमें हमने पढ़ा था कि सर लंबे समय से सर 2 स्कूल थे, उनके थॉट के हिसाब से जो पहला स्कूल था, हाँ जी, मतलब ये बिलीव करता था कि वो मतलब उसके ब्लॉक की तरफ कंटिन्यू होता है। ओके ओके गुड। और सर दूसरा स्कूल था, वो कहता था कि सर जो मैटर है वो पार्टिकल, जैसे सैंड के पार्टिकल्स होते हैं, छोटे छोटे सैंड पार्टिकल्स होते हैं, वैसे मेटल भी पार्टिकल्स से बना होता है। ओके चलिए, ओके आगे फिर उन्होंने आगे बताया कि इसी मतलब जो इन्होंने बताया उसमें हम लोग एक एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे जिससे हमें पता चल जाएगा कि मैटर किससे बना। ओके कंटिन्यूअस है या पार्टिकुलेट है? तो हमने क्या देखा था, हमने एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं कि हमने देखा था कल वाली क्लास में कि लंबे समय के लिए 2 तरह के सोच वाले ग्रुप थे, ठीक है, 2 तरह के विचार वाले ग्रुप्स थे, ठीक है।
ठीक है, एक ग्रुप तो ये बिलीव करता था, एक स्कूल तो ये बिलीव करता था कि मैटर कंटिन्यूस है, जैसे ब्लॉक ऑफ वुड, लकड़ी का जो एक गट्ठा बोलते हैं शायद उसे, पता नहीं क्या बोलते हैं, तो उसे जो ब्लॉक होता है, ठीक है, वो कंटिन्यूस होता है। हमें एक्चुअली वो बना होता है पार्टिकल से, लेकिन पार्टिकल्स दिखाई नहीं देते, ऐसा अपीयर होता है कि कंटिन्यूस होता है। तो एक स्कूल, पहला जो ग्रुप है तो मैटर को वुड के ब्लॉक की तरह कंटिन्यूस मानता था, लेकिन दूसरा जो ग्रुप है वो मैटर को पार्टिकल से बना हुआ मानता था, जैसे सैंड पार्टिकल से बनी हुई है। गॉट इट और नॉट? फिर हमने देखा था कि हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे ये डिसाइड करने के लिए कि मैटर कंटिन्यूस है या पार्टिकुलेट है। कंटिन्यूस का मतलब कि वो ब्लॉक ऑफ वुड की तरह कंटिन्यूस है या पार्टिकुलेट है। पार्टिकुलेट मतलब पार्टिकल्स की तरह बना हुआ है, जैसे सैंड के पार्टिकल्स होते हैं उनकी तरह बना हुआ है। ठीक है, उसके लिए हमने एक्टिविटी 1.1 की थी। तो रणबीर, उस एक्टिविटी 1.1 में क्या किया था हमने बेटा? इस एक्टिविटी 1.1 में ओके ओके, एक बीकर है हमारा, उसमें 100 ml वाटर लेना है। ठीक है, उसके बाद क्या करना था? मतलब उस बीकर को हमने हाफ पूरा आधा भर देना है। ओके, वाटर पानी से आधा भर देना है, और सर उसमें हमने लेवल मार्क करना है वाटर का। ओके, वाटर का लेवल मार्क करना है। ठीक है, उसके बाद हमने उसमें मतलब 1 स्पून या सॉल्ट या शुगर दोनों में कुछ भी डाल के उसको अच्छे से देना है। ओके, मिक्स, ओके, डिसॉल्व कर देना है। उसके बाद हमें वाटर के लेवल में चेंज ऑब्जर्व करना था और ये देखना था कि हमें क्या लगता है, हमें क्या सोचते हैं कि सोल्ट के साथ क्या होगा, क्या हुआ होगा। ओके, कहाँ चला गया होगा? वेयर डज इट डिसअपीयर? डज द लेवल ऑफ वाटर चेंज? क्या वाटर का लेवल चेंज हुआ होगा? चलिए, इसके लिए मैं फिर से रिवीजन करने के लिए, जैसे लास्ट क्लास में किया था, इसे नाइट मोड से हम एग्जिट कर देते हैं तो हमें ये डायग्राम दिखने के लिए मिलता है। आई होप सबको ये डायग्राम क्लियरली विजिबल होगा, है कि नहीं? ओके, चलिए एक बार देख लेते हैं। तो हमने क्या किया था इस एक्टिविटी में? हमने इस एक्टिविटी में एक बीकर दिया था 100 मिलीलीटर का, यानी 1 लीटर के क्या जो 10th पार्ट आ जाए, ठीक है, 10th पार्ट आ जाए उतना बड़ा बीकर लिया था, उसे हाफ फिल कर दिया था, यानी 50 ml तक फिल कर दिया था और वहां तक हमने मार्क लगा दिया था। शाइना, क्या यही किया था बेटा? वाटर लेवल के लिए मार्क लगा दिया था कि यहाँ तक फिल कर लिया। उसके बाद हमने उसमें कुछ सोल्ट या शुगर डाला था, मे बी 1 स्पून डाल दो, आप जितना आप चाहें उतना डाल सकते हैं। उसके बाद वाटर के लेवल में चेंज ऑब्जर्व किया। एक बार स्पून ऐड करने पर, थोड़ा सा मतलब सोल्ट ऐड करने पर, ठीक है, 1 स्पून ऑफ सोल्ट या शुगर ऐड करने पर थोड़ा सा वाटर लेवल बढ़ेगा, लेकिन जैसे ही वाटर लेवल को हम वाटर को और सोल्ट जो है बीकर में उसे स्टीयर कर देंगे, यानी हिला देंगे ग्लास रोड से, यहाँ ग्लास रोड देख सकते हो, तो आपको पता लगता है कि एक तो ये देखने के लिए मिलता है कि सोल्ट और शुगर जो है, सोल्ट या शुगर जो भी आपने लिया वो डिसअपीयर हो जाता है कि नहीं? आपको दिखना बंद हो जाता है ना? दूसरा ये देखने के लिए मिला था कि वाटर लेवल वापस उतना ही आ गया जितना पहले था, है ना? गॉट इट? यानी भाई सोल्ट मैटर है और मैटर को कुछ स्पेस चाहिए, उसमें वॉल्यूम होता है, तो वाटर का लेवल बढ़ना चाहिए था, लेकिन स्टीयर करने के बाद वो वाटर का लेवल वापस उतना ही आ गया जितना पहले ओरिजिनल वाटर का था। तो इसका मतलब हम ये सोच सकते हैं कि सोल्ट ने कुछ स्पेस लिया ही नहीं। अगर सोल्ट ने कुछ स्पेस नहीं लिया, या तो वो गायब हो गया या फिर वो मैटर नहीं है ना? दोनों में से, अब दोनों में से केस नहीं है, सोल्ट जगह लेता है तो वो मैटर है, ठीक है, वॉल्यूम होता है तो वो मैटर है। और दूसरी बात ये कि सोल्ट गायब भी नहीं हुआ, क्योंकि अगर पानी को टेस्ट करेंगे तो वो सोल्ट ही होगा कि नहीं? इसका मतलब कुछ बात हो रही है, इसके लिए हमें कुछ और एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा। तो इन बातों का हम एक्सप्लेनेशन कैसे दे सकते हैं? पहला ये कि सोल्ट कहाँ डिसअपीयर हो गया, इसका एक्सप्लेनेशन। गॉट इट? ओके, दूसरा ये कि पानी का लेवल क्यों नहीं चेंज हुआ, और तीसरा ये कि सोल्ट अगर मतलब पानी का लेवल क्यों नहीं चेंज हुआ। और आई थिंक इसमें दोनों बातों में सारी बातें कवर हो गई हैं, ठीक है? गॉट इट? 2 बातें चेक की। तो इस जो पहली बात का आंसर कि सोल्ट कहाँ गया एक्चुअली और वाटर का लेवल क्यों नहीं चेंज हुआ, इसका आंसर देने के लिए हमें ये बात माननी ही पड़ेगी कि मैटर छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बना हुआ है, बहुत छोटे, इतने छोटे कि हमारे इमेजिनेशन से परे। गॉट इट? पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है। गॉट इट नॉट? तभी इसका आंसर दे पाएंगे।
अगर एक बार हम ये मान लें कि मैटर के जो मैटर है पार्टिकल से मिलके बना होता है, तो इसका एक्सप्लेनेशन फिर हम दे सकते हैं कि सोल्ट ने एक्स्ट्रा स्पेस क्यों नहीं लिया वाटर में डिसॉल्व होने के बाद, और वो दिखना क्यों बंद हो गया। दिखना इसलिए बंद हो गया कि सोल्ट को अगर हम जिस बीकर में जो वाटर और सोल्ट था जिसमें ऐड किया हुआ था, अगर उसे हम ग्लास रोड से स्टीयर करते हैं तो क्या होता है, सोल्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं, जो क्रिस्टल्स होते हैं, वो छोटे और छोटे और छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करना खुद को स्टार्ट कर देते हैं। इतने छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाते हैं कि वो पार्टिकल्स हमें दिखना ही बंद हो जाते हैं। गॉट इट और नॉट? इसलिए सोल्ट दिखना बंद हो जाता है। ये बात तो सबको समझ में आ गई होगी, आ गई है पक्का से? ओके चलिए, दूसरा ये कि वो अगर पार्टिकल दिखना भी बंद हो गए तो वाटर का लेवल क्यों नहीं चेंज हुआ? भाई पार्टिकल को कुछ स्पेस तो चाहिए, चाहे जितने भी छोटे हैं, एक्स्ट्रा स्पेस तो चाहिए था, तो वाटर का लेवल बढ़ना चाहिए था कि नहीं? लेकिन नहीं बढ़ा। आई बात समझ में? तो इसका एक्सप्लेनेशन ये है कि अगर आप डायग्राम ढंग से देख पा रहे हो, अच्छे से देख पा रहे हैं, तो आपको ये ब्लू कलर के कुछ सर्कल्स या स्फीयर्स दिखाई दे रहे हैं, ये वाटर के पार्टिकल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये बात समझ में आई रणबीर एंड मनमहक एंड शाइना? ठीक है। अब इन जो पार्टिकल्स हैं, वाटर के पार्टिकल्स के बीच में कुछ स्पेस भी दिखाई दे रहा है। ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल जुड़े हुए हैं, वो कोई स्पेस नहीं है, स्पेस तो है ना। रणबीर एंड मनमहक ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को बेटा? यहाँ देखिए, ऐसा तो नहीं है ना बिल्कुल जुड़े हुए हैं, अटैच्ड हैं, उनमें कुछ स्पेस है। और यही इसी स्पेस में जो सोल्ट के छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं वो जा करके चले जाते हैं। यानी जो एक्स्ट्रा स्पेस चाहिए सोल्ट के पार्टिकल्स को, वो एक्स्ट्रा स्पेस वाटर के पार्टिकल्स में पहले ही के बीच में पहले ही मौजूद है, पहले ही है, और उसी स्पेस को वो ऑक्यूपाई कर लेते हैं सोल्ट के पार्टिकल्स। आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी।